Hare Nama Eva Kevalam Kalo Nasteva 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 Gatiranyata Hare Nama Eva Kevalam Kalo Nasteva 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 Gatiranyata नमो विष्णु पादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामी नामिने नमस्ते सारस्वती देवे गौरवाणी पुचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य दृशतारिणे जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवास आदि गौरव भक्त वृंदा हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे नाना शास्त्र विचारण एक निपुण धर्म संस्थापक लोका नाम हितकारण त्रिभुवन मन्य शरण्या करो श्री राधा कृष्ण पदार बिंदु भजनानंदी नमत्ता लिखो वंदे रूप सनातन गुरु श्री जीव गोपाल सर्वस्य चाहम रिधि सन्निविष्ट मत स्मृति ज्ञानम अपोहनम च वेदश्च सर्वे अहम वेदांत कृत वेद की देव चाहम हरे कृष्णा। So, first of all, thank you all for joining in our this session of Bhagavad Gita. And जैसा हम लोग हमेशा करते हैं, we'll do recap just to connect, make a link with what we are doing. वो हम लोग पहले क्या किया था? So, we have seen श्लोका number 42 to 45. तो 42 and 43, this shloka, this mainly shows that Vedas are, Lord Krishna is comparing that to flowery words. And many of them get attracted to these flowery words and they are very much into doing karma kanda, like doing for their own benefit. And 44 shloka number 44, we have seen bhoga aishwarya prasaktanam taya aparata chetasam. These people who are too much attached to bhoga, enjoying propensity and aishwarya, opulence. So such kind of people, Lord Krishna says, inka buddhi jo hai, that is lost, and vyavasayatmika buddhi, that focused mind, they can't achieve it. One who are too attached to enjoying. And then in 45, Lord Krishna is saying that Traigunyo Vishaya Veda, Nistraigunya Bhavarjuna. Like all the Vedas, we have Atharva Veda, Rig Veda, Sam Veda, Yajur Veda. So all these Vedas are Traigunya Vishaya Veda, all the Sattvagun, Rajagun and Tamagun. It is about three modes of material nature and Nistraigunya Bhavarjuna. So you have to transcend, you have to go beyond this. This Vedas, Nistraigunya Bhavarjuna. So this is what he said in 45. And today we'll see from 46 shloka number what Lord is saying. I will just share the shloka. Yeah, Hare Krishna. So shloka number 46. I will chant once and if somebody wants to repeat, he can repeat. Quarter by quarter. Yavan artha udpane. Yavan artha udpane. Sarvataha samplutodake. Sarvataha samplutodake. Tavan sarveshu vedeshu.
I will repeat one more time. Yavan artha udpane sarvatah samplutodake tavan sarveshu vedeshu brahmanasya vijanatah. So here what Lord is saying is the translation and Prabhupada is doing this is bhakti dance over that. Just share it. All purposes served by a small well can at once be served can at once be served by the great reservoir of water. Similarly, all the purposes of Vedas can be served to one who knows the purpose behind them. So what Lord is saying today here in today's shloka, that if we see, Lord is talking about we see in India there were wells. And particular well had a particular use. जैसे जो कुछ कुएं थे वो सिर्फ नहाने के लिए यूज हुआ करते थे एंड देट वॉज नॉट यूज फॉर ड्रिंकिंग. सो फॉर ड्रिंकिंग दे यूज टू हैव अदर वेल. फॉर वॉशिंग क्लोथ्स दे यूज टू हैव अदर वेल. सो ऑल देर वर डिफरेंट डिफरेंट स्मॉल वेल्स एंड दे वर यूज फॉर सम पर्टिकुलर पर्पस. बट इफ समबडी गोज टू like a sea or a big lake or a river, so he will not like that all the purposes are served by that one reservoir of water. So it is not like well. Similarly, one who knows Vedas, he knows the purpose behind them. So so one who knows the Vedas, like it is he has the knowledge of full an overview of what is to be done. He is like a big reservoir of water where all the purposes can be served. So here Lord Krishna is giving this example of a big reservoir of water. And if we see Prabhupada, Srila Prabhupada is giving nice examples, he's giving quoting nice shlokas, and he's saying that the rituals and sacrifices mentioned in Karma Kanda division of the Vedic literature are meant to encourage gradual development of self-realization. So if you see Veda jo hai, Veda ka uddeshya kya hai? जनरली बहुत से लोगों को तो यही पता नहीं कि वेद वेद में लिखा क्या है. तो जस्ट या ओके तो वेदों में लिखा क्या यही पता नहीं. तो वेदों में जो है जैसे हम लोग लास्ट टाइम भी बात कर रहे थे कि वेदा इज डिजाइन फॉर ऑल काइंड ऑफ पीपल राइट फ्रॉम वेरी सिनर हु इज अ सिंपल पर्सन वहाँ से लेके टॉप मोस्ट जो एक थोड़ा ही भगवान का भक्त है उनके लिए. हमने एग्जांपल भी देखा था जैसे कुछ जो ट्यूशन क्लासेस है या कुछ इंस्टीट्यूट्स हैं सिर्फ वो 96% एंड अबव वालों को लेते हैं. तो यहाँ पे ऐसा नहीं, वेदा सभी के लिए, हर कोई जो जिसको जीरो मिल रहा है उसको भी है और जो 98 एंड अबव मिल रहा है उसके लिए भी है. So it is designed in such a way. तो वेदा पढ़ के हम लोगों को अपने जीवन में आगे धीरे धीरे प्रगत होना है. We have to move towards spiritual realization. तो वो उसका मेन उद्देश्य है, वो हम लोग को समझना है. और इसका जो उद्देश्य है बहुत अच्छे से भगवान 15वें अध्याय में देते हैं. हम लोग आगे देखेंगे when we go ahead in 15th chapter, 15 श्लोका प्रभुपाद जी सपोर्ट करते हैं. तो उसमें क्या क्या कहा गया है, आई विल जस्ट शेयर फॉर यू ऑल. सर्वस्य चाहम हृदि सन्निविष्टो मत्तः स्मृतिर्ज्ञानम अपोहनम च वेदेश्च सर्वैरहमेव वेद्यो
वेदांत कृत्वेत विदेव चाहम। सो उसका मीनिंग क्या है, ट्रांसलेशन हम लोग देखते हैं। आई एम सिटेड इन एवरीवन्स हार्ट एंड फ्रॉम मी कम रिमेम्बरेंस नॉलेज फॉरगेटफुलनेस बाय ऑल द वेदास आई एम टू बी नोन इंडीड आई एम द कंपाइलर ऑफ वेदांत एंड आई एम द नोअर ऑफ द वेदास। तो यहाँ पे भगवान क्या कह रहे हैं कि आई एम द कंपाइलर ऑफ वेदास एंड आई एम टू बी नोन सर्वस्व चाह मृदि सन्निविष्टो मत्तस्मृति ज्ञानम च अपोहनम च वेदेश च सर्वे अहम एव वेद्यः। इट मीन्स वॉट इज टू बी नोन फ्रॉम वेदास। अगर किसी ने पूरा वेद पढ़ लिया है लेकिन भगवान कृष्ण कौन है उसको पता नहीं। बहुत से लोग बोलते हैं, हमारे इंडिया में हम लोग देखते हैं अलग अलग सेक्ट के लोग हैं, कुछ त्रिपाठी हैं, कुछ द्विवेदी है, कुछ चतुर्वेदी हैं। सो दे आर लाइक नोअर। चतुर्वेदी से उनको पूरा चारों वेद पता है, जो द्विवेदी है उनको दो वेद पता है, तो त्रिवेदी है उनको तीनों वेद पता है। तो वैसे अलग अलग जो हैं, बट अगर ये चतुर्वेदी है, त्रिवेदी है, द्विवेदी है, लेकिन अगर इनको पता नहीं भगवान कौन है, तो फिर वो सारा वेद पढ़ने का जो उद्देश्य है, इतना जो पाठ किया है, उसका कोई मतलब नहीं। देयर इज नो यूज ऑफ इट। अगर उसको पता ही नहीं भगवान कौन है, और जनरली ऐसे ही होता है कि आम तौर पे देखा जाए तो अगर किसी से पूछते भगवान कौन है, बोलते हाँ शायद ये भगवान है, बोला नहीं नहीं शायद ये भगवान है, नहीं नहीं ये भगवान है। कुछ लोग बोलते अरे सारे 33 कोटि देवी देवता सारे ही भगवान है, बोला नहीं ऐसा नहीं। और जैसे हमारे जो दूसरे धर्म है तो उसमें कैसे एक ही भगवान है, वैसे हमारा भी एक ही भगवान है और हम लोग उसको जानते नहीं हैं। मतलब अगर हम लोग देखें तो ब्रह्मा जी वॉज द फर्स्ट ह्यूमन बीइंग, फर्स्ट नॉट ह्यूमन बीइंग आई विल से, बट इज द फर्स्ट लिविंग बीइंग। तो पहले जो जीवात्मा थे जो इस सृष्टि की रचना के से पहले थे, जब भगवान विष्णु जब लेटे हुए थे तो उनके नाभि से बड़ा एक कमल निकला, उस कमल में ब्रह्मा जी उत्पन्न हुए थे। उनका कोई माता नहीं है, उनका उनकी माता भी भगवान विष्णु है और पिता भी भगवान विष्णु है। इट वॉज अ नॉर्मल, ऐसा कुछ नहीं है बेबी ऐसा वो डिलीवरी हुआ ऐसा, नथिंग लाइक दैट। दैट इज द पावर ऑफ सुप्रीम लॉर्ड, ही कैन जस्ट ऐसे चुटकी बजाते हुए। तो उनको जब सृष्टि करनी थी तो उन्हें ब्रह्मा जी को क्रिएट किया एंड देन ब्रह्मा जी स्टार्टेड क्रिएटिंग द होल यूनिवर्स। तो बहुत से लोग बोलते हैं ब्रह्मा जी रचयिता हैं, ब्रह्मा जी रचयिता हैं ओके, बट उनके पीछे आई एम सॉरी उसके पीछे जो दिमाग है दैट इज ऑफ लॉर्ड कृष्ण। जैसे हम अगर एग्जाम्पल देखें कि जैसे कोई बड़ा टावर बन रहा है, कोई 100 स्टोरी बिल्डिंग है या कोई 120 स्टोरी बिल्डिंग है, तो इंजीनियर अगर उसमें काम कर रहा है तो इसका मतलब है ना कि इंजीनियर ने बिल्डिंग बनाई है। उसके पीछे एक मेन डिजाइनर होता है जिसका पूरा दिमाग लगता है, वो 3 साल 4 साल 5 साल से उस प्रोजेक्ट पर काम कर रहा होता है। उसका उसका वेट कितना होगा बिल्डिंग का, उसका फाउंडेशन कितना लगेगा, उसमें कितने फ्लोर्स बनाने हैं और कैसे डिज़ाइन करना है, क्या क्या फैसिलिटीज़ होगा, क्या एमिनिटीज़ होगा, एवरीथिंग इज प्लानिंग। और इंजीनियर जो है सिर्फ उसका ये देखता है, अच्छा ये इसमें लगा है ठीक है, ये नहीं लगा है ओके ये लगाना है। सो ये जो इंजीनियर का काम है ये हमारे ब्रह्मा जी, लेकिन जो मेन डिज़ाइनर जो है दैट इज लॉर्ड। तो इसीलिए कई बार बोलते हैं कि भगवान ही सृष्टि के रचयिता है। तो कभी कभी कन्फ्यूज रहते हो फिर ब्रह्मा जी कौन है। तो वी शुड अंडरस्टैंड फ्रॉम दिस एग्जांपल कि ब्रह्मा जी इज वर्किंग ऑन द इंस्ट्रक्शंस ऑफ लॉर्ड कृष्णा, उनके कहने पर जो है ब्रह्मा जी ये सारा रचना करते। तो हम लोग यहाँ पे क्यों आए, क्योंकि ब्रह्मा जी इज द फर्स्ट पर्सन एंड बोलते हैं ब्रह्मा जी इज द मोस्ट इंटेलिजेंट पर्सन। मतलब जैसे हमारा शरीर जो है ब्लड बोन्स म्यूकस मल मूत्र सबसे भरा है, वैसे जो ब्रह्मा जी इज मेड ऑफ इंटेलिजेंस, वो पूरा इंटेलिजेंस से बना। तो वो क्या कहते हैं ब्रह्मा जी, ब्रह्मा जी कहते हैं ईश्वर परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादिर आदिर गोविंद सर्व कारण कारणम। तो क्या कहते हैं
ईश्वर, यानी ईश्वर का एक अर्थ होता है कंट्रोलर। तो ईश्वर तो बहुत सारे हैं, जैसे घर में हम अपने अपने ईश्वर होते हैं, हम अपने हस्बैंड को कंट्रोल करते हैं, अपने वाइफ को कंट्रोल करते हैं, अपने बच्चे को कंट्रोल करते हैं, अरे ये करो ये करो ये करो। लेकिन वही व्यक्ति जब वो अपने ऑफिस जाता है तो वहाँ पे उसका बॉस, उसका मैनेजर उसको कंट्रोल करता है, वो उसको डांटता है फिर तो। और उसके ऊपर देखे तो उसका मैनेजर का जो उसके ऊपर जो उसका जो उसका मैनेजर है, तो ऐसे करते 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 जाए तो इट गोज राइट अप टू लॉर्ड कृष्णा। तो भगवान के बारे में क्या कह रहे हैं, ईश्वर परम, परम जो ईश्वर है वो कौन है, ईश्वर कृष्ण, वो कृष्ण है और अनादिर आदिर, उनका उनके पहले कोई नहीं था, अनादिर आदिर, वो सबके आदि हैं और सर्व कारण कारण, वो सभी कारणों के कारण वो भगवान कृष्ण है। तो ये ब्रह्मा जी का कथा नहीं, इससे हम लोग को समझना चाहिए कि भगवान एक ही है, इट इज लॉर्ड कृष्णा एंड ही इज द वन हु इज डेवलपिंग ऑल दिस थिंग, क्रिएटिंग सृष्टि, ये सब करते हैं। तो फिर बाकी सब देवता जो हैं वो क्या हैं, इसमें सारे जो 33 कोटि देवी देवता, तो वो देवता हैं, दे आर डेमीगॉड्स। प्रभुपाद जी इसको वर्ड यूज करते हैं डेमीगॉड्स की, दे आर लाइक हेल्पिंग हिम इन डूइंग दिस थिंग। भगवान को उनकी ज़रूरत नहीं, लेकिन जैसे कोई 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 ओकेजन होता है, जैसे अभी गुरुग्राम में जो है बड़ा मंदिर ओपन हो रहा है, तो मंदिर तो वैसे भी होगा, लेकिन हम लोगों को इच्छा होता है कि प्रभु जी मुझे क्या करना चाहिए या माता जी मुझे क्या सेवा करना चाहिए, तो देन पीपल स्टार्ट ओके मुझे ये करना है, मुझे ये करना है। सो दैट इज द थिंग। वैसे ही जो सारे देवी देवता जो है वो भी ऐसे ही दे आर हेल्पिंग लॉर्ड इन टू दैट। तो वो इससे हम लोग समझ सकते हैं कि भगवान ही सारे सृष्टि के रचयिता है और ये ब्रह्मा जी का वचन है। फिर आगे वो प्रभुपाद जी कहते हैं कि ये भगवान, ये जो भगवान है उसको समझना है हम लोगों को, ये भगवान कृष्ण जो है उसको समझना है, एंड दैट इज द रियल पर्पस ऑफ वेदास। वेदों का जो सारा उद्देश्य है वो भगवान कृष्ण को समझना है। फिर आगे वो प्रभुपाद जी एक बहुत अच्छा श्रीमद् भागवतम का एक श्लोक कोट करते हैं, 3.33.7, यानी तीसरे स्कंद के चैप्टर नंबर 33 का श्लोक नंबर 7। तो क्या कहता है वहाँ पे भागवतम, अहो बतो स्वपचो अतो गरियान यज्जिह्वा वर्तते यज्जिह्वाग्रे वर्तते नाम तुभ्यम ते पुस्तपस्ते जुहु शश्नुरार्य ब्रह्मणु चुर नाम ग्रणन्ति येते। तो क्या कहा गया है यहाँ पे भागवतम क्या कहता है, ओ माय लॉर्ड ए पर्सन हु इज चैंटिंग योर होली नेम, जो आपका नाम ले रहा है, ऑल्दो मे बी बॉर्न ऑफ अ लो फैमिली, भले वो छोटे घर से हो, लाइक दैट ऑफ ए चांडाला, भले वो चांडाल के जो है वो घर में पैदा हुआ, इज सिचुएटेड ऑन द हाइएस्ट प्लेटफॉर्म ऑफ सेल्फ रियलाइजेशन, लेकिन वो सबसे बड़ा आत्मज्ञानी है। सच ए पर्सन मस्ट हैव, जो आपका नाम ले रहा है वो भले वो चांडाल के घर में हो, सबसे बड़ा आत्मज्ञानी है। फिर आगे कहते हैं, सच ए पर्सन मस्ट हैव परफॉर्म, ऐसे व्यक्ति ने सभी प्रकार के जप किए हों, तप किए हों, यज्ञ किए हों और वेद शास्त्रों का पठन किया हो, उसने कई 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 मतलब उसने कई बार किया होगा, और वो कई बार उसने जो पवित्र नदियां हैं उसमें स्नान किया होगा। तो इसमें हम लोग क्या समझ सकते हैं कि जो भगवान का नाम ले रहे हैं दे आर ऑलरेडी प्यूरिफाइड, तो किसी चीज़ से फर्क नहीं पड़ता उनको। तो हम लोग ये समझ सकते हैं जैसे इस वक्त ही हैज़ रीड लिटरेचर्स मैनी मैनी टाइम्स, तो भगवान का जो वेद है, वेद शास्त्र वगैरह उसने कई बार पढ़ा होगा, तब वो जाके भगवान का नाम ले रहा है। तो यू शुड अंडरस्टैंड कि वेदों का उद्देश्य है हमें भगवान का नाम का जप करना है। हम लोग जो अभी ये कर रहे हैं, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, बस ये एक जो मंत्र है इसका जप करना है हमें, तो और कुछ भी नहीं करना है हम लोग को। कुछ बड़ा यज्ञ करने का जरूरत नहीं है, कोई तप करने का जरूरत नहीं है हम लोगों को,
ऐसा नहीं है कि वो लेस इम्पोर्टेंट है, बट इसके बदले अब सिर्फ हम लोग ये एक हरे कृष्ण महामंत्र का जप करते हैं तो दैट इज सफिशिएंट फॉर अस, ये हम लोगों के लिए काफ़ी है और ये हम लोग भागवतम से भी हम लोग समझ सकते हैं। तो ये भागवतम कहता है जो प्रभुपाद जी इस श्लोक में कोट करते हैं और प्रभुपाद जी यही कहते हैं कि इस वेदों से हम लोग को यही समझना है हम लोगों को, और कुछ हम लोग वेद पढ़ के भी अगर हमको पता नहीं भगवान कौन है तो इट इज ऑल यूजलेस। फिर हम लोग अगर देखें या मेन चीज है हम लोगों को अपना जो है भगवान कौन है जानना है और भगवान के लिए हमको क्या करना है, हमको प्रसन्न करना है और उनका भगवान के नाम का जप करना है, दिस इज व्हाट वी हैव टू डू हरे कृष्णा। तो ये श्लोका नंबर 46 में है, तो हम लोग नेक्स्ट श्लोका लेते हैं श्लोका नंबर 47, इच इज वेरी वेरी इम्पोर्टेंट और आप सभी लोगों ने इसको पक्का सुना होगा, आई एम श्योर 100% वी आर चोपड़ा जी की वजह से ये श्लोका काफी फेमस हुआ था। तो इस श्लोका मैं एक बार पढ़ता हूँ कर्मण्येवाधिकारस्ते, किसी को रिपीट करना तो कर सकते हैं, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, मा फलेषु कदाचन मा कर्म फल हेतुर्भुर, मा कर्म फले दुर्भुर मा ते संगोस्त कर्मणि, मा ते संगोस्त कर्मणि। मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूँ कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्म फल हेतुर्भुर मा ते संगोस्त अकर्मणि। इसका अर्थ क्या है हम लोग देखते हैं, यू हैव राइट टू परफॉर्म योर प्रिस्क्राइब्ड ड्यूटी बट यू आर नॉट एंटाइटल्ड टू द फ्रूट्स ऑफ एक्शन, नेवर कंसिडर योर सेल्फ बिकॉज ऑफ द रिजल्ट्स ऑफ योर एक्टिविटीज एंड नेवर बी अटैच्ड टू नॉट डूइंग योर ड्यूटी। तो यहाँ पे भगवान क्या कह रहे हैं हम लोग देखते हैं कि आपको अपना कर्म करने का अधिकार है, कर्मण्ये एव अधिकारस्ते, आपको अपना कर्म करना है। और ये बहुत ही फ्रिक्वेंटली कोटेड श्लोक है, हर किसी को देखो तो भगवद गीता का कोई श्लोक पता नहीं हो लेकिन ये श्लोक जरूर पता रहे, कर्मण्ये एव अधिकार यानी कर्म करने का अधिकार है मुझे, या हर जीव को कर्म करने का अधिकार है, लेकिन वो कर्म क्या है ये किसी को पता नहीं, बस इतना पता है कर्म करने का अधिकार है। तो ये बहुत ही आम तौर पे लोग जो है इसको बोलते हैं और सिर्फ इतना भाग बोलते हैं, लेकिन आगे क्या है भगवान क्या कह रहे हैं वो नहीं जानते, तो वो हम लोग देखते हैं वो क्या कहते हैं भगवान, कर्मण्येवाधिकारस्ते यानी कर्म करने का अधिकार है आपको, मा फलेषु कदाचन लेकिन आपके इस कर्म का फल पर आपका कोई अधिकार नहीं, मा फलेषु कदाचन कभी भी नहीं, कदाचन यानी कभी भी, ऐसा नहीं है कि आज मैं काम कर रहा हूँ मैं अभी नहीं कर चाहता तो 6 महीने बाद या 10 साल बाद या 100 साल बाद, नहीं कदाचन मा फल फलेषु कदाचन, आपका कर्म करने करते जा और इसके फल की कामना मत करो। फिर क्या कहते हैं मा फल हेतुर्भुर यानी कर्म फल के हेतु, यानी चलो ठीक है मैं कर्म फल नहीं चाहता लेकिन ये काम मैंने करवाया है, काम का जो हेतु है ये जो फल मिला है उसका हेतु मैं मेरी वजह से आया हुआ है ये भी नहीं सोचना है, माँ कर्म फल हेतुर्भुर माते संगुस्तो कर्मणि। तो कोई जब सोचेगा मुझे काम नहीं करना है, मुझे काम करना है लेकिन उसका फल पे मेरा कोई अधिकार नहीं है, ठीक है चलो फल छोड़ देता हूँ, लेकिन ये मैं किसी को बोल भी नहीं सकता कि ये मेरी वजह से ये काम हुआ है मैंने ये करवाया है, तो फिर काम करके फायदा क्या। तब आगे भगवान कहते हैं माते
संगो अस्तु अकर्मणि, यानी तुम्हें अकर्म भी नहीं करना है। ऐसा भी नहीं थी कि तुम अकर्म से आसक्त हो जाओ। संग यानी अटैचमेंट, तो कोई ये सोचेगा चलो ठीक है मुझे फल तो मिलने वाला है नहीं तो फिर मैं काम क्यों करूं, तो देयर इज नो पॉइंट इन डूइंग दैट काइंड ऑफ जॉब। तो लोग आमतौर पर सोचते हैं कि कर्म करना मेरी जिम्मेदारी है, मुझे कर्म करना चाहिए और मैं जो इसमें से कमाऊंगा ब्रेड एंड बटर, दैट विल गिव ब्रेड एंड बटर टू माय फैमिली, तो ये मेरे जो फैमिली को है इससे मेरा घर चलेगा, मेरा परिवार चलेगा। और उसकी वजह से वो चाहता है कि ये जो मैं भी जो भी कार्य कर रहा हूँ उसका फल मुझे मिले। लेकिन यहाँ पे भगवान उसका बिल्कुल विपरीत कह रहे हैं, तुम कर्म तो करो लेकिन फल की आशा मत करो बिल्कुल भी। फल बिल्कुल उसका मतलब आशा नहीं करनी चाहिए और तुम्हें सिर्फ कर्म करते रहना चाहिए। और जैसे आगे भगवान कह रहे माँ कर्म फल हेतु, यानी इस फल का जो है उसका हेतु भी मैं हूँ ये भी नहीं। तो जैसे स्टूडेंट्स जब उनका एग्जाम्स आता है तो जैसे अनुष्का अभी पढ़ाई कर रही है तो शी मस्ट बी वेरी इजीली एबल टू रिलेट कि जब एग्ज़ाम्स होता है तो सोचते अरे मैंने बहुत हार्ड वर्क किया था, पता है इसके लिए मुझे इतना परसेंटेज मिला, आई एम टॉपर रहेंगे। तो दैट इज नॉट करेक्ट। ही शुड नॉट क्लेम दैट इट इज़ माई हार्ड वर्क एंड बिकॉज ऑफ दैट आई हैव गॉट गुड मार्क्स। तो ये नहीं करना है हम लोगों को। दिस इज व्हाट जस्ट एन थ्रू एग्जांपल वी आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड। फिर यहाँ पे क्या कह रहे हैं, यहाँ पे भगवान हमारा जो कॉन्शियसनेस है वो धीरे धीरे ऊपर करने के लिए कह रहे हैं कि वी हैव टू वर्क विथ ए हायर कॉन्शियसनेस। ऐसा नहीं है कि मुझे मैं काम करूँ तो मुझे फल चाहिए मुझे, नहीं, वी हैव टू वर्क विथ ए हायर कॉन्शियसनेस। तो वो कैसे, तो हमारे जो वैष्णव जो है वैष्णवाचार्य वगैरह कहते हैं कि जैसे हम लोग देख चुके हैं पहले दूसरे अध्याय के स्टार्ट में कि हम लोग आत्मा हैं, तो हम लोग देहन, हम लोग ये जो देह है, देह और आत्मा दोनों अलग चीज़ है। तो हम लोग वो आत्मा जो है देह में रह के काम करता है, तो हम लोग आत्मा हैं, हम लोग उससे कुछ के उस देह से जो भी वो कर्म कर रहा है उससे फल से भी कोई आसक्ति नहीं है हमको। और ये जो देह है हम लोग चेंज करते रहते हैं, हम लोग वो भी देखा हमने दूसरे अध्याय के 22वें श्लोक में, वासाम से जीर्णा ने यथा दिया, ये देह हम लोग त्यागते हैं फिर नया देह प्राप्त करते हैं। तो जो कर्म का जो फल मिला है वो उस देह के साथ सब छूट जाएगा। तो एक ऊपर के स्तर पर जाके हम लोगों को कर्म करना है। और प्रभुपाद यहाँ पे तात्पर्य में बहुत अच्छा और एक पॉइंट कहते हैं, यहाँ पे कहते हैं कि देर आर थ्री कंसिडरेशंस हियर। तो तीन प्रकार के कंसिडरेशन से क्या है, तीन प्रकार के कर्म बता रहे हैं प्रभुपाद, प्रिस्क्राइब ड्यूटीज, कैप्रिशियस वर्क एंड इनएक्शन, यानी कर्म अकर्म कर्म अकर्म और विकर्म, तीन चीज़ों के बारे में बता रहे हैं यहाँ पे। तो ये बताते हैं और फिर उसको क्या कर रहे हैं प्रभुपाद जी, अगेन ये जो प्रिस्क्राइब ड्यूटीज़ हैं जो हमारे कर्म हैं वो कर्म को भी आगे वो तीन भाग में डिवाइड करते हैं। हमारे जो भी कर्म होते हैं उसमें भी तीन भाग होते हैं, उसमें वो कहते हैं फर्स्ट इज नेमली रूटीन वर्क, यानी नित्य कर्म जो है हम लोग को जैसे नहाना है और पूजा पाठ करना, ये हमारा नित्य कर्म है, ये हम लोग करना ही है हम लोगों को। फिर डिजायर्ड एक्टिविटीज़, दूसरा होता है कि अच्छा मेरा ये इच्छा हो रहा है मुझे ये करना चाहिए, सो दैट इज वन काइंड ऑफ कर्म। एंड देन अदर इज इमरजेंसी वर्क, यानी कुछ जो है इमरजेंसी वर्क करना पड़ता है हमको कि इमरजेंसी में कुछ कार्य करना पड़ता है, जैसे अगर कोई कहीं पे जस्ट फॉर एग्जांपल हम देखें कोई गिर गया या कुछ किसी को लग गया या एक्सीडेंट हो गया तो इमिडिएटली हम जाके उसको हेल्प करते हैं, वो हमारा प्लान में नहीं था ना, हमारी इच्छा है ऐसे, लेकिन सडनली हम लोग जा रहे हैं दैट हैपेंस देन वो भी एक कर्म करते हैं, तो दिस इज इमरजेंसी वर्क। तो प्रभुपाद जी इस क्लासिफिकेशन दे रहे हैं अलग अलग कर्म का, तो दिस वी कैन सी। और फिर हम लोग देखते हैं
कि कर्म जो है आमतौर पे जब लोग करते हैं कर्म करते हैं तो उसके बंधन में बंध जाते हैं, और फिर वो कर्म बंधन के चक्कर में फंस के फिर वापस ऊपर जाते हैं, फिर नीचे आते हैं, फिर ऊपर जाते हैं, फिर नीचे आते हैं। तो वो नहीं होना है हम लोगों को। तो लोग इवन पुण्य भी करते हैं, लोग जब दान करते हैं तो वो सोचते हैं कि दान करेंगे तो मुझे ये फल मिलेगा, और वो जो फल मिलता है तो उसके वजह से फिर वो फिर से उसको वो भोगना पड़ता है। तो दैट इज ऑल्सो जो है ये समझना है हम लोगों की। जैसे लोग सोचते हैं कि नॉर्मली पुण्य क्यों करते हैं लोग, वो क्योंकि उसने कुछ पाप किया है तो वो सोचता है अरे मेरे से ये चार मेरे से पाप हो गया था तो मैं एक काम करता हूँ, मैं आठ पुण्य का काम कर लेता हूँ। तो अगर आठ पुण्य कर लूंगा तो ये चार तो माइनस हो गया मेरा, प्लस चार एडिशनल मेरा प्लस हो गया, मैं प्लस पॉइंट हो गया, उन्हें मुझे पुण्य मिलेगा। बट आचार्य हमारे कहते हैं कि स्पिरिचुअल मैथ्स ऐसा नहीं है। दैट इज जो आपके जो चार जो आपके पाप हैं वो भी आपको भुगतने पड़ेंगे इस शरीर में या अगले शरीर में अगले जन्म में, वो चार जो पाप भुगतने पड़ेंगे, और ये जो आठ पुण्य किए हैं आपको वो भी भुगतने पड़ेंगे। तो ये एक दूसरे को जो काटने का जो सोच है हमारी कि ये पाप करता हूँ फिर ये पुण्य करता हूँ, दैट इज रॉन्ग, वो नहीं करना है। और वैसे होता भी नहीं है, हम चाहे जो भी सोच रहे हो एक पाप करता हूँ एक पुण्य करता हूँ सो दैट विल नलीफाई, ऐसा कभी नहीं होता। तो ये यहाँ पे हम लोग को इस जो कर्म का जो फिलोसफी है इसमें हम लोग समझना चाहिए। तो ये हम लोग कैसे समझ सकते हैं, पुण्य भी हम लोग को भुगतना पड़ता है, ये महाभारत में हम लोग देखते हैं। जब युद्ध चल रहा था और जब कर्ण जब जब इसका कमांडर था तो इंद्रदेव आके उससे उसे कवचर कुंडल ले जा चुके थे, और उसने बहुत दान पुण्य किया था कर्ण ने। तो वो जब पुण्य करता था तो उसका इतना पुण्य जमा था उसके पास, तो भगवान कृष्ण नहीं चाहते थे कि ये फिर से इस पृथ्वी पर आए, और इसके लिए जो है भगवान कृष्ण ब्राह्मण का रूप लेके उसके सामने जाते हैं, और वो बोलते हैं कि आप कुछ मतलब आपका पूजा कर मतलब पूजा हो गई रहती है हमेशा सुबह सुबह, तुरंत मुझे दान करता है। तो वो बोलते हैं आप मुझे दान दीजिए। तो वो कर्ण हंसने लगता है, बोलता है मेरे पास क्या है अभी, कुछ भी नहीं है, मतलब सब कुछ मैं दान कर चुका हूँ, जो एक कवच कुंडल बचा था वो भी मैं दान कर चुका हूँ, मेरे पास अभी दान देने के लिए कुछ भी नहीं है, तो मैं आपको क्या दान दूँ। तब वो ब्राह्मण जो भगवान कृष्ण थे वो बोलते हैं कि तुम्हारे पास बहुत पुण्य पड़ा है, तुम्हारे पास तुमने इतना दान किया है कि तुम्हारे पास बहुत सारा पुण्य है, वो पुण्य मुझे तुम दान कर दो। तो जो एक हम लोग ऐसा देख सकते हैं, कुछ लोग जो इस तत्व को नहीं समझ पाते वो लोग सोचते हैं ये कैसा भगवान कृष्ण है तुम्हारा, ये इसके पास कुछ पुण्य बचा है वो भी ले लिया उसने, तो कैसे होगा फिर आगे। बट दे डोंट अंडरस्टैंड द फिलोसफी बिहाइंड कि जो पाप है वो भी भुगतना है और पुण्य है वो भी भुगतना है। अगर वो पुण्य अगर उससे नहीं छीनते भगवान कृष्ण उससे नहीं मांगते तो फिर उसको पृथ्वी पर आके फिर जन्म लेना पड़ता, और फिर वो मृत्यु जन्म मृत्यु के चक्कर में फंस जाता है, वो उससे मुक्त करना चाहते थे भगवान कृष्ण, इसके लिए ये हुआ था। तो ये जो सोच है कि मैं पाप करता हूँ पुण्य करता हूँ पाप करता हूँ पुण्य करता हूँ, ये जो प्लस माइनस करने की सोचता है दैट इज रॉन्ग, वो ऐसा कभी नहीं होगा। जो पाप किया है वो भुगतना है, जो पुण्य किया है वो हम लोग को पूरी तरह से हम लोग को वो भी उसको भोगना ही पड़ेगा, हम लोग उसमें कोई शॉर्टकट नहीं है उसका। तो ये हम लोग इसमें से समझ सकते हैं। और दूसरा बात अब ये है कि जैसे इसमें अब करें क्या, अभी अब पाप भी नहीं करना है पुण्य भी नहीं करना है तो क्या करना है हमें। तो एक तो है विकर्म, जो शास्त्र में कहा गया कि आपको हत्या नहीं करनी है, चोरी नहीं करनी है, डाका नहीं डालना है, तो ये हो गया विकर्म। और कर्म यानी हम लोग आप अच्छा ये करो तो आपको ये पुण्य मिलेगा, तो पाप भी नहीं करना विकर्म भी नहीं करना है कर्म भी नहीं, तो क्या करो। तो तब वहाँ पे ये अकर्म का फिलोसफी इंट्रोड्यूस हो जाता है कि भगवान कहते हैं कि तो जैसे प्रभुपाद जी ने तात्पर्य में कहा हम लोग को अकर्म करना है। हमें तो अकर्म क्या है यानी अकर्म मतलब ये नहीं कि मैं चुपचाप एक जगह पर बैठ जाऊँ ना मैं कुछ
काम करूंगा ना कोई कर्म करूंगा, नहीं वो अकर्म नहीं। अकर्म मीन्स हम लोगों को जो भी कार्य करें हम लोग वो भगवान कृष्ण के लिए करें। एवरीथिंग व्हाट यू डू डेडिकेटेड टू लॉर्ड श्री कृष्ण, वो अगर करते हैं तो ऑटोमेटिकली सारा जो हमारा रिजल्ट है वो भगवान कृष्ण उसको ले लेते हैं। जैसे हम लोग देखें अगर महाभारत के युद्ध में अर्जुन ने कितने लाखों करोड़ों लोगों को मारा, लेकिन इसके लिए उसको उसको पाप नहीं लगा, उसको उसको ऐसा नहीं हुआ कि उसको नरक देखना पड़ा। तो सारा जो भी कर्म करना है हम लोग को सिर्फ भगवान के भगवान के लिए करना है। और हम लोग इसका जैसे बहुत से वैष्णव लोग इसका उदाहरण देते हैं कि जैसे समझो कोई मिलिट्री वाला है, मिलिट्री वाला जब वो वॉर होता है बॉर्डर पे तो वो कई हजार लोगों को मारता है, और जितना मारता है उस जितना ज्यादा मारता है उतना उसको अवार्ड मिलता है, इसको परमवीर चक्र मिलता है उसको, और पता नहीं क्या क्या अलग अलग अवार्ड मिलता है। वही परम चक्र मिला हुआ जो मिलिट्री मैन है वो कई जो कई हजार लोगों को मार चुका है जान से, वही जब शहर में आता है और गुस्से में किसी को थप्पड़ भी लगा देते तो उसके ऊपर केस हो जाता है। क्यों ऐसा? वो तो बोल सकता है अरे मैंने तो इतने हजार लोगों को मार दिया, मुझे अवार्ड दिया है तो इसको थप्पड़ मारने के लिए आप मुझे जेल क्यों डाल। बट वहां पे वो जो मिला था उसको जो परमवीर चक्र मिला था वो उसको उसके सीनियर्स उसके जो कमांडर थे या मिलिट्री का जो जनरल था उसके कहने पर उसको ये उसने कई लोगों को मारा था, और यहाँ पे वो अपनी इच्छा से मार रहा है, किसी को थप्पड़ भी मार रहा था, इवन दैट इज रॉन्ग। तो यहाँ पे समझना ये है हम लोगों की जो भी करना है वो हम लोगों को आदेश पे वेद शास्त्रों के हिसाब से और भगवान के आदेश पे करना है हम लोगों को। जैसे अर्जुन ने किया था, अर्जुन ने अपने मतलब गुरु के भी गुरु को भी गुरु हत्या सबसे बड़ा पाप है, ब्राह्मण हत्या सबसे बड़ा पाप है, और ये सब करके भी जो था उनको कोई उनका फल नहीं लगा। सो दिस वन थिंग वी हैव टू अंडरस्टैंड। एंड दूसरा चीज ये है कि जैसे इसमें कहा गया है कि हमको कर्म के फल की आशा नहीं करनी है हम लोगों को। हम लोग किसी मतलब कोई कह दे हम लोगों कि आप किसी पर्टिकुलर कंपनी आप ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे आपको दिन रात या कोई बिजनेस एस्टेब्लिशमेंट है आप उसको बिजनेस को खड़ा करना है, आप दिन रात काम करना है, आपको खाना खाने के लिए टाइम नहीं, सुबह 4 बजे उठ के काम चालू करना है, रात को 12 बजे तक काम कर रहा है। तो पहले हम लोग यही पूछेंगे अच्छा ठीक है मेरा रेम्यूनरेशन क्या होगा। लेकिन यहाँ पे ये जो कंपनी जो भगवान कृष्ण जो एडवाइस कर रहे हैं उसमें कह रहे हैं कि तुम्हारा रेम्यूनरेशन कुछ भी नहीं है, जीरो, तुम्हें कुछ भी नहीं मिलेगा। विल एनी बड़ी जॉइन सच जो भौतिक जगत में है जो स्वार्थी लोग है वो कभी नहीं वो मतलब जो है अरे मुझे कुछ नहीं मिला तो मुझे मेरा क्या फायदा, सो वाई शुड आई डू दिस। लेकिन जो भगवान के भक्त होते हैं दे आर ऑलवेज लोग देखें तो जैसे प्रभुपाद जी जो थे एट द एज ऑफ 70 हम लोग आज मेरा 50 के आसपास हो लेकिन स्टिल मतलब मेरा जो हेल्थ है उतना मतलब आई एम स्टिल वरीड मैं अरे मेरा 50 का हूँ तो मुझे सेहत का ध्यान रखना है, मुझे बॉडी का ध्यान रखना है। लेकिन प्रभुपाद जी एट द एज ऑफ 70 जब उनके मतलब इतने बूढ़े थे वो एज में जाके वो अमेरिका में उन्होंने इतना बड़ा इस्कॉन का स्थापना किया, इतना बड़ा एस्टेब्लिश किया इस्कॉन, एंड ही वर्क सो हार्ड डे नाइट कंटिन्यूस। जब इंडिया में भी थे कई सालों तक उन्होंने जो थे वो रात रात को बैठ के उन्होंने सिर्फ जो थे बुक्स लिखी, वहाँ पे अमेरिका भी गए तो वहाँ पे भी उन्होंने जो थे भागवतम का ट्रांसलेशन दिया, भगवद्गीता का ट्रांसलेशन दिया, इतना पूरे दुनिया भर में अराउंड द ग्लोब अराउंड 7 times ही हैज सर्कल्ड द होल ग्लोब, और सभी देशों में जा जाके आज इंडिया में ऐसा सॉरी वर्ल्ड पे इस हमारे ग्लोब पे ऐसा कोई कंट्री नहीं है जहाँ पे इस्कॉन का मंदिर नहीं है या इस्कॉन का जो भगवद गीता नहीं है। एवरीवेयर यू विल सी और हर लैंग्वेज में चाहे वो फिर अरबिक हो या हिब्रू हो शायद ही कोई ऐसा ग्रंथ होगा जो इस लैंग्वेज में ट्रांसलेट हुआ होगा, बट हर आई थिंक ऑलमोस्ट 60 और 70 आई थिंक 80 समथिंग लैंग्वेजेस में
भगवत गीता जो है ये अवेलेबल है एंड दैट इज ऑल डन बाय श्री प्रभुपाद। ऐसा नहीं है उनको कोई बड़ा उनको रेम्यूनरेशन मिल रहा था या उनको कोई ऐसा ये था, नो नथिंग। वो सिर्फ जो थे 40 रुपए लेके वो अमेरिका गए थे और उन्होंने 400 करोड़ डॉलर्स का जो था एक एस्टेब्लिशमेंट पूरा बनाया एंड ही क्रिएटेड दिस इस्कॉन स्थापना पूरा ऑल ओवर द वर्ल्ड एंड व्हाइल गोइंग ही हैड नथिंग। सो भगवान का जो भक्त है वो हमेशा भगवान के लिए कार्य करता है। एक मिनट कोविन, तो हमेशा जो है वो भगवान के लिए कार्य करता है और उसमें उसके पीछे उसका कोई हेतु नहीं होता। सो दिस इज द मूड इन विच लॉर्ड कृष्णा इज आस्किंग अस टू वर्क एंड दैट इज कॉल्ड अकर्मा। और ऐसा जब कर्म करते हैं तो उसमें फिर कोई पाप भी नहीं लगता, कोई पुण्य भी नहीं लगता। जैसे अर्जुन किल्ड लॉट ऑफ पीपल बट उनको कोई पाप नहीं लगा और कोई पुण्य नहीं लगा उनको। तो ये एक चीज हम लोग को इसमें से समझना है एंड तो ये दो श्लोक है 46-47। और एक श्लोक हम लोग क्विकली ले लेते हैं, श्लोका नंबर 48। इसमें मैं इसको शेयर करता हूँ। योगस्थः कुरु कर्माणि Anybody wants to repeat? Yogast kuru karmani Tangam tyaktva dhananjaya Sangam tyaktva dhananjaya Siddhya siddhyo samo bhutva सिद्धि असिद्धियों समो भूत्वा समत्वं योग उच्यते समत्वं योग उच्यते। तो इस श्लोक में क्या कह रहे हैं हम लोग देखते हैं ट्रांसलेशन। परफॉर्म योर ड्यूटी इक्विपॉइज्ड, वो अर्जुना अबैंडनिंग ऑल अटैचमेंट टू सक्सेस एंड फेलियर, सच इक्वानिमिटी इज कॉल्ड योगा। यहाँ पे क्या कह रहे हैं, योगस्थ योग में रहते हुए तुम अपना कर्म करो यानी इक्विपॉइस, उसमें कुछ फल की कामना है या नुकसान का नुकसान से दुख है ऐसा कुछ नहीं। परफॉर्म योर ड्यूटी इक्विपॉइस अबैंडनिंग ऑलनेस अटैचमेंट सक्सेस से है ना फेलियर से। और ऐसा जो जब समत्वम योग उच्चते यानी यहाँ पे हम लोग देखें तो इसको कह सकते हैं योगा का डेफिनेशन क्या है, भगवान योग क्या है, योग क्या है वो हमको बता रहे हैं। सच इक्वानिमिटी इज इक्वानिमिटी इज कॉल्ड योग, समत्वम योग उच्चते। तो योग क्या है ये हम लोग जैसे बहुत से लोग पूछो योग क्या है तो बोलते हैं कसरत करना है, प्राणायाम करना है, ये करना है, फलाना है, ये आसन करना वो आसन है। लेकिन एक्चुअल पर हम लोग देखें योग जो है इसका संस्कृत अर्थ है, संस्कृत में अगर बोलते योग यानी जोड़ना यानी 1+1 यानी अपने आप को भगवान से जोड़ना वो है योग। और यहाँ पे भगवान कह रहे हैं कि बिना किसी अटैचमेंट बिना किसी आसक्ति के हम लोगों को भगवान के लिए कार्य करना, इसको कहते हैं योग। और इसको हम लोग देखें हम लोग तो प्रभुपाद जी आगे तात्पर्य में भी कहते हैं कि योगा मीन्स टू कॉन्सेंट्रेट द माइंड अपॉन द सुप्रीम बाय कंट्रोलिंग द एवर डिस्टर्बिंग सेंसेस। तो हमारी ये जो इंद्रियां हैं जो हमेशा हमेशा परेशान करती होती है, हम लोग थोड़ा सा मार्केट में गए तो अच्छा गुलाब जामुन दिख गया या कुछ अच्छे खाने की चीज़ देखते तो वहाँ पर आके चली जाती है, कुछ अच्छा म्यूजिक चलता रहा है वहाँ पर तो वो कान जो है वहाँ पर खींच जाते हैं, हमारा
कुछ अच्छा सुगंध आया तो हमारा तुरंत नाक उस तरफ खींच जाए, तो हमारी जितनी इंद्रियां हमेशा हमको डिस्टर्ब करती रहती, तो उसको कंट्रोल करते हुए हम लोग को अपना जो मन है जब हम भगवान पे लगाते हैं। अगर हम लोग देखें विश्वामित्र मुनि, विश्वामित्र मुनि वो तपस्या कर रहे थे, उनकी आंखें भी बंद थी, लेकिन जब मेनका ने आके आके जब उनके सामने डांस शुरू किया तो उनको तो दिखाई भी नहीं देता, लेकिन वो जो पायल की जो छन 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 थी उससे वो समझ गए कि कोई स्त्री मेरे सामने जो है वो नृत्य कर रही है, और उससे वो आकर्षित हो गए। तो आगे देखेंगे हम भगवान में बोलते हमारा एक भी इंद्रिय अगर हमारे वश में नहीं होगा तो वो हमको हमारा पतन करवा सकता है। जैसे विश्वामित्र मुनि के हुआ कि कान जो था, कान वो छन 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 जो मधुर आवाज थी उससे वो भटक गए और उनका सारा जो इतने हजार वर्षों का तपस्या था वो सारा बिगड़ गया। तो ये यहाँ पे प्रभुपाद जी कह रहे हैं कि मन को पूरा फोकस करना है हमें, तो भगवान के ऊपर केंद्रित करके सारे अपने इंद्रियों को कंट्रोल में रख के हम लोगों को भगवान के ऊपर मन स्थापित करना है हम लोग को। और फिर आगे कहते बाय कृष्ण कॉन्शियसनेस ओनली कैन वन गिव अप द सेंस प्रोप्राइटरशिप। तो अगर हम लोग अगर कृष्ण भावना भावित होते हैं तो ही हमारा ये जो जो प्रोप्राइटरशिप यानी मैं हूँ अहम यानी जो है ये हमारा जो है जा सकता है, तो वो हम लोगों को भगवान की चेतना में जब आते हैं तो ऑटोमेटिकली वो हो सकता है। तो ये हम लोगों को करना है। इट्स अ वेरी स्मॉल श्लोक है तो मैं बोला इसको लेते हैं हम लोग। और फिर या तो इसमें क्या है, हम लोगों ने योग मतलब क्या इन लोगों का डेफिनेशन हम लोगों देखा हम लोगों ने, यानी पूरा जो है बिना किसी आसक्ति के हम लोगों को भगवान के लिए कर्म करना। तो मैं यहाँ पे रुकता हूँ, 5 मिनट है, किसी को कोई क्वेश्चंस है, कोई डाउट्स है या कुछ एडिशनल कमेंट्स हैं, कुछ पॉइंट्स हैं तो दे कैन शेयर। हरे कृष्णा। श्रीमद् भगवद गीता यथारूप की जय, श्रोता की जय। हरे कृष्ण प्रभु जी। जो हमने अभी सबसे पहले श्लोक किया श्लोक 46 आई थिंक मुझे वो ढंग से समझ नहीं आया, तो पॉइंट अबाउट द रिजर्वॉयर एंड द वेदास, इफ यू कुड जस्ट एक्सप्लेन अ लिटिल बिट। ओके, आई जस्ट शेयर इट अगेन। या श्लोक नंबर 46, तो इसमें ये कहा गया है कि यावान अर्थ उदपाने सर्वता संप्लुतो दुके तावान सर्वेषु वेदेषु ब्रह्मस्य विजानतम। सो यहाँ पे भगवान जो है एक सिंपल एग्जांपल दे रहे हैं कि जैसे जो गांव में ऐसा होता था कि अलग अलग छोटे छोटे, आई थिंक दैट यू मस्ट हैव अंडरस्टूड कि गोविंद, तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि जो मतलब ऐसा हुआ करता था कि दैट यू मस्ट हैव अंडरस्टूड कि पानी पीने के लिए एक कुआं, कपड़े धोने के लिए एक कुआं और नहाने के लिए, तो ऐसा अलग अलग हुआ करता था। लेकिन ये सारा जो पर्पस है अलग अलग, जो मुझे अलग अलग जगह जाना पड़ता है, इसके लिए यहाँ पे जाना पड़ता है, उसके लिए वहाँ जाना पड़ता है, उसके लिए वहाँ जाना पड़ता है, तो वो अगर सीधा मैं अगर समुंदर पे चला जाता हूँ तो वहाँ पर मैं नहा भी सकता हूँ, कपड़े भी धो सकता हूँ, या किसी नदी पर जाता हूँ तो जैसे गंगा नदी है तो वहाँ पर पानी भी पी सकते हैं हम लोग, नहा भी सकते हैं, कपड़ा भी धो सकते हैं। तो ये सारा पर्पस जो एक जगह पे वो रिजॉल्व हो जाता है हमारा। वैसे ही जो वेद है, वेद में अलग अलग सेक्शंस हैं। आपको अगर अच्छा हेल्थ चाहिए तो आपको ये करना है, आपको अगर धन चाहिए तो ये करना है, आपको ये चाहिए तो ये करना है, अलग अलग ऐसा। तो वो पूरा वेद जो है उसका वेद का पर्पस जो जान लेता है, और वेद का पर्पस क्या है कि हम लोगों को भगवान कृष्ण पे ध्यान करना है, हम लोगों को भगवान कौन है वो भगवान कृष्ण है ये हम लोग को समझना है। जैसे हम लोगों को देखा 15th chapter का 15th श्लोक सर्वस्य अहमेव वेद्य वेदांत कृत वेद विदेव चाहम। तो उसमें जैसे हम लोग ने देखा था, जस्ट ओपन विद वंस में
वेदेश्च सर्वैर अहम एव वेद्यः, वेदों से अगर कुछ समझना है तो भगवान कृष्ण कह रहे हैं दैट इज मी, एंड विल सी द ट्रांसलेशन बाय ऑल द वेदास आई एम टू बी नोन। सो अगर वेद अगर समझ के भी अगर वो भगवान कृष्ण को नहीं जानता दैट इज वेरी सैड पार्ट। तो दैट इज द मेन रूट, वेदों में से हम लोग को भगवान कृष्ण को समझना है। एंड लॉर्ड कृष्णा इज हिमसेल्फ इज सेइंग हियर कि आई एम द कंपाइलर, आई एम टू बी नोन, आई एम द नोअर ऑफ द वेदास। सो ये हम लोगों को सो जो वेदों का पर्पस जो समझ लेता है सो ही इज ही कैन व्हाट इज दैट एग्जैक्ट वर्डिंग आई विल टेल यू, ऑल द पर्पस ऑफ वेदास कैन बी सर्व्ड टू वन हु नोज द पर्पस बिहाइंड इट। तो जो जिसको पर्पस पता है तो ऑटोमेटिकली उसका जो वेद जानने का सारा पर्पस है ऑटोमेटिकली डिस्कवर्ड। आई होप आई वाज एबल टू मेक सम सेंस। प्रभु जी एक क्वेश्चन, तो कई ऐसा है कि वेदास पढ़ने का पर्पस है कि हमको भगवान कृष्ण को जानना है कि ओके इज इट दैट के या प्रभु मेरा क्वेश्चन था कि हाँ वेदास का पर्पस कृष्ण को जानना है वो ही है कि यस कैसा है कि मैं एक एग्जांपल देता हूँ। जैसे वेद में एक सेक्शन है जहाँ पे एक्चुअली मांसाहार हम लोग को अलाउड नहीं है, मीट ईटिंग इज टोटली बैंड हम लोगों के लिए, मीट ईटिंग तो जाने दो, हम लोग को इवन प्याज लहसुन नहीं खाते, देयर आर पर्टिकुलर रीजंस फॉर दैट। लेकिन वेदों में एक सेक्शन है जहाँ पे मीट ईटिंग इज अलाउड एंड दैट इज अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस, आपको सिर्फ इसी दिन पे इसी अमावस की रात पे आपको ये प्रोसेस करते हुए जो भी जिस किसी का मांस खाना है आइदर इट इज अ गोट और इट्स अ हैन, उसकी आंखों में देखना है जो हमने लास्ट टाइम देखा था एंड वी हैव टू स्लिट हिज थ्रोट, उसके आंखों में देखते हुए हम लोग को ये मंत्र बोलना है मांस, एक मंत्र है उसको बोलना मांस, यानी जैसे अभी मैं तुम्हारा जो गला काट रहा हूँ वैसे तुम भी मेरा गला काट लेना अगले इसमें। तो ये सारा वेद में ये सब क्यों प्रोसेस दिया हुआ है कि जिसको मांस खाने की इच्छा है तो मना किया है हायर सेक्शंस में, लेकिन निचले सेक्शंस में उसको अलाउ किया है कि धीरे धीरे जो मांस खाने वाला छोड़ना नहीं चाहिए। तो वो भी जब मांस खाते मतलब धीरे धीरे ये प्रोसेस करते हुए गला काटेगा मांसहा मांसहा मांस, किसी दिन तो उसको स्ट्राइक होगा यार ये मैं क्यों कर रहा हूँ, मतलब ये मैं उसको क्या बोल रहा हूँ मांसहा, मतलब अभी मैं तुम्हारा गला काट रहा हूँ तुम मेरा गला काटो, तो ये सिर्फ अपना पेट भरने के लिए जस्ट फॉर माई टंग, वाई आई एम डूइंग दिस, someday it will strike him. So Veda is designed in such a way ki everybody right from jaise maine bola ki ek jo ekdam zero marks wale se leke 98-100% wale marks tak har koi isme fit ho aur har koi bhakti kar sake. So the idea behind it giving Vedas is to gradually progress towards God realization or Krishna to know Krishna. So that is the but purpose. जरूरी है कि हम भगवान कृष्ण को वेद के थ्रू ही जान सकते हैं, बिगर पढ़े वेद को हम भगवान कृष्ण को जान नहीं सकते, तो ऐसा नहीं है ना, वाह मेरा क्वेश्चन हुई या ना ना इट्स नॉट रिक्वायर्ड। जैसे अभी जैसे मुझे वेद के बारे में पता नहीं, जस्ट बाय एक मैं एक छोटा एग्जांपल देता हूं, जैसे प्रभुपाद जी जब थे तो एक छोटी सी आई थिंक 3 साल की लड़की थी सरस्वती, किसी डिवोटी की बेटी थी, तो बोलते एवरीबडी नोस कृष्णा, तो छोटी बच्ची से पूछा हु इज कृष्णा, तो उसने तुरंत बोला कृष्णा इज द सुप्रीम पर्सनैलिटी ऑफ गॉड। सो बोला देखो दिस इज फॉर हर शी नोस कृष्णा एंड उसके लिए जो है वेदा पढ़ने की जरूरत नहीं, अगर उसको पता है ये एस्टेब्लिश हो चुका है। और ये भी कहते हैं कि इट इज़ नॉट ईजी फॉर समबडी टू कम टू दैट पॉइंट कि हाँ कृष्णा ही सब कुछ है। एक बहुत अच्छा श्लोक भी है यहाँ पे भगवान कहते हैं कि जो सारे जिसके पाप और पुण्य खत्म हो गए वो मुझे सबसे श्रेष्ठ मानता है, मेरे को याद नहीं आ रहा है बट जो वो जो 3 साल की बच्ची है उसने पिछले जन्म में उसने कई जन्मों में उसने वेद पढ़ा होगा, जप किया होगा, तप किया होगा एंड नाउ शी हैज रियलाइज्ड कि कृष्णा इज सुप्रीम पर्सनैलिटी ऑफ गॉड।
तो ऑलरेडी जो जैसे गोपियां भी थी तो ऑलरेडी दे वर नोइंग, ये पहले कई जन्मों में कर चुके हैं, देन दे आर कमिंग टू दैट पॉइंट। तो वैसे हम लोग भी अगर बोलते हैं कि हाँ कृष्ण सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉड, तो देन इट इज नो नीड फॉर अस टू रीड द वेदास, वेदा पढ़ के ही हम लोग कृष्ण को समझ सकते हैं, ऐसा नहीं है। हरे कृष्णा। Yeah, Anushka, I think your question is also answered, right? Yes, yes. Or you have I understood. Thank you, Prabhuji. Thank you, Prabhuji. Salaam. Okay, Hare Krishna. ठीक है. चलो और किसी का कोई comment नहीं है, question नहीं है, तो we'll stop here.